नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर अमोल मेश्राम, डायरेक्टर नॉर्थ स्टार। आज हम एक ऐसे मशीन के बारे में बात करेंगे जो एक आईसीयू की जान होती है। ये है वेंटिलेटर। वेंटिलेटर आप सबने सुना होगा, वेंटिलेटर का डर भी आपके मन में काफ़ी होगा। कई धारणाएँ बनी हुई हैं वेंटिलेटर के बारे में, जिसे मैं गलत धारणाएँ मानता हूँ। उसमें से एक है कि अगर पेशेंट वेंटिलेटर पर गया तो फिर बचता नहीं है या कभी बाहर नहीं निकलता। ये ऐसा कुछ नहीं होता। वेंटिलेटर केवल एक आर्टिफिशियल यानी कृत्रिम श्वास देने की मशीन है। इसका इस्तेमाल कब किया जाता है? कुछ सिचुएशन में, जैसे कि जब आपके शरीर में ऑक्सीजन की काफ़ी कमी हो गई है, यानी ऑक्सीजनेशन कम है, या कार्बन डाइऑक्साइड बहुत जमा हो रहा है, यानी मतलब वेंटिलेशन बराबर नहीं है, आप सांस बराबर नहीं खींच पा रहे, या तीसरा, अगर आप अपना एयरवे जो सांस की नलियां हैं ये सबको प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहे, जैसे बेहोश हो गए हो, या बेहोशी के वक्त जबान पीछे गिर गई हो, या उल्टी आपने आपकी छाती की तरफ फेफड़ों की तरफ जारी हो। ये खासकर तब होता है जब पेशेंट का होश अच्छा नहीं होता। तो उस परिस्थिति में हमको एयरवे को प्रोटेक्ट करने के लिए पेशेंट को ट्यूब डाल के वेंटिलेटर पे लेना होता है। कुछ कुछ बीमारियां ऐसी होती है जिसमें पेशेंट का खुद का सांस लेना उसके लिए हानिकारक होता है, क्योंकि हमको फेफड़े को आराम देना होता है। ऐसी स्थिति में उसको वेंटिलेटर से लगाया जाता है। वेंटिलेटर पे डालना आसान है, पर निकालना इतना आसान नहीं है। उसके लिए एक प्रक्रिया होती है, स्लो प्रोसेस है, धीरे-धीरे उस प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। वेंटिलेटर पेशेंट को केवल और केवल ऑक्सीजन देगा। जब तक कि वो ठीक होता नहीं, तब तक कि उसके रेस्पिरेशन यानी कि सांस की नलियों को, या फेफड़ों को, या छाती के मसल्स को आराम देगा। असली ट्रीटमेंट जो होता है वो दवाओं से होता है। और वेंटिलेटर की कुछ स्ट्रैटेजीज होती है जो निमोनिया जैसे बीमारियों में इस्तेमाल की जाती है, जिससे फेफड़ों में निमोनिया की कमी होती है। इसके अलावा वेंटिलेटर का दूसरा कोई काम नहीं। जैसे ही प्राइमरी बीमारी ठीक होती है, वैसे धीरे-धीरे वेंटिलेटर को निकाल दिया जाता है। हमने और हमारे जैसे कई इंटेंसिविस्ट ने लोगों को 15-20 दिन या महीना भर या कई बार उससे ज़्यादा भी वक़्त वेंटिलेटर पे रख के उनको आराम से निकाला है। आज भी वो पेशेंट जीवित हैं और अच्छे से जीवन व्यतीत कर रहे हैं। तो वेंटिलेटर से डरे नहीं, क्योंकि जब ज़रूरत होती है, तो उससे ज़्यादा लाइफ सेविंग मशीन कोई नहीं होती। धन्यवाद।